हेलो गाइस, आपका स्वागत है वीकेवी ब्लॉग्स में। हम आज आए हैं बलिया में एक मार्केट में जहाँ पे पालतू जानवर जो कि हम घर पे रखते हैं, छोटे छोटे जानवर है, कुत्ते, यहाँ पे बिल्लियाँ, खरगोश, तोते, यहाँ पे इसके पिंजड़े और यहाँ पे जो मछलियाँ, रंगीन मछलियाँ हैं, कछुए, ये सारी चीज़ यहाँ पे मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको एक्वेरियम भी मिल जाएगा, सारी चीज़ यहाँ पे मिल जाएंगे। एक्वेरियम यहाँ पे 2000 से लेके आपको 40,000 तक एक्वेरियम मिल जाएगा। शीशे वाला, प्लास्टिक वाले सारे एक्वेरियम मिल जाएंगे। ये सब जो एक्वेरियम है 2000-3000 के आसपास आते हैं, जो शीशे वाले होते हैं। जो प्लास्टिक वाले होते हैं वो 2000 से लेकर 40,000 तक आएंगे। देखिए यहाँ पे मछलियाँ हैं, काफ़ी रंगीन मछलियाँ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो एक्वेरियम आपको दिख रहे होंगे प्लास्टिक वाले, ये सारे एक्वेरियम आपको मिल जाएंगे 15 से 20,000 के रेंज में, जो प्लास्टिक वाले हैं। और उनके प्लास्टिक वाले भी छोटे मिलते हैं, जो 2000 से लेकर 10,000 तक भी हैं। बट यहाँ पे जो सामने से दिख रहे होंगे, इनकी प्राइसें ऐसे बढ़ती जाती है, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ आपको, इनकी प्राइसें बढ़ जाती है। लास्ट वाला जो रखा है 40,000 के आसपास है। जो ऊपर आपको दिख रहे होंगे 15,000, 20,000, 30,000 तक भी इनके रेंज हैं। तो अगर आपको प्लास्टिक वाला भी लेना है तो वो भी आप ले सकते हैं। इनकी प्राइसें काफ़ी ज़्यादा है। अगर आपको घर के लिए लेना है तो आप 10,000 से 15,000 तक से ज़्यादा मत खर्च कीजिए, क्योंकि घर के लिए उतना ही अच्छा होता है। और आपको स्कूल कॉलेज वगैरह के लिए लेना है तो आप 20,000 से लेकर 40,000, 50,000 तक जा सकते हैं। इसमें काफ़ी चीज़ आ जाती है, कहीं ज़्यादा मछली आ जाती हैं तो उसमें थोड़ा लुक ज़्यादा अच्छा दिखता है। और इसमें एक ये भी है कि यहाँ पे शीशे वाले भी मिलते हैं। तो शीशे वाले आपको 2000 से लेके और 10,000 तक मिल जाएगा। शीशे वाले में यही दिक्कत होता है कि आपको ये फूटने का डर होता है। और इसमें यही होता है कि आप जब लेते हैं तो इसमें ज़्यादा आपको सिक्योर रखना पड़ता है कि ये यहाँ से हिले ना, फूटे ना और आपको महके ना पानी। तो ये सब सारी चीज़ें शीशे वाले में दिख जाती हैं। बट आपको प्लास्टिक वाला जब लेते हैं तो उसमें ये सारी चीज़ें नहीं होती है, इसलिए इनके प्राइस काफ़ी महंगे हैं। और इसमें लुक भी काफ़ी अच्छा दिखता है जो आपको प्लास्टिक वाले दिखते हैं। और शीशे वाले में थोड़ा गंदगी बैठ जाती है, तो इसमें आपको साफ़ करने में दिक्कत होती है। और यहाँ पे आपको जो भी लेना है तो यहाँ पे आप ले सकते हैं। ये दुकान आपको मिल जाएगा जो माल गोदाम रोड जाता है बलिया में, वहाँ पे आप लेफ्ट टर्न लेते हैं तो एक लेफ्ट टर्न लेंगे, जस्ट एक और लेफ्ट लेंगे तो ये वाला मार्केट आपको देखने को मिल जाएगा। ये याद रखिए, शीश महल के पीछे में जो मार्केट है वहाँ पे आपको ये मार्केट मिल जाएगा। मतलब ये दुकान भी मिल जाएगी, यहाँ पे एक दो और दुकान है वहाँ पे मिल जाएगी। ये दुकान काफ़ी अच्छी लगी, इसलिए मैं इसके वीडियो बना दिया आपको दिखाने के लिए।
जितने एक्वेरियम दिख रहे हैं, जो देखिए यहाँ पे जो ऊपर में जितने एक्वेरियम दिख रहे हैं, ये सारे एक्वेरियम 2000 से लेके 20,000 तक हैं जो ऊपर रखे हुए हैं। ये सारे इनके प्राइस रेंज है और ये इसमें सारे फिट करके देंगे, मछली इसमें नहीं देंगे, सारी चीज़ फिट करके देंगे। ये नीचे आपको जो दिखेंगे एक्वेरियम, इसमें लाइट्स वगैरह, एक डेकोरेशन वगैरह काफ़ी अच्छा है। ये 10,000, 12,000, 15,000 ऐसे करके आपको 20,000 ऐसे करके सारे रेंज हैं। और ये जो आपको एक्वेरियम सबसे लास्ट में जो दिख रहा है, एकदम लास्ट में मैं दिखा रहा हूँ, वो लास्ट वाला वो 40,000 के आसपास है, उसके पहले वाला 35,000 के आसपास है। तो ये आपको नेगोशिएशन के हिसाब से आपको प्राइस यहाँ पे मिल जाएगा। इस दुकान पे आइए और लीजिए, काफ़ी अच्छे रेट में यहाँ पे सब चीज़ मिलता है। ये ऊपर वाले एक्वेरियम काफ़ी मुझे अच्छे लग रहे थे, इसके लिए घर के लिए और आपको जो ऑफिस के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं, जो 20,000 30,000 के रेंज में आते हैं। जो आपको घर में रखना है, जो 10,000 15,000 के रेंज में आप रख सकते हैं। सो दोस्तों, आपको उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मैं जब वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। सो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय।